हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग सीखेंगे साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करें। आप लोग कहीं पर देखा होगा, कहीं पानी वीडियो देखते हैं कहीं, तो वो लोग अपने बैकग्राउंड में अच्छा अच्छा म्यूजिक लगाते हैं, कोई हंसने का पानी वीडियो सब बार मतलब वगैरह वगैरह लगा देते हैं, तो बहुत लोग अच्छा लगता है और देखने ही मज़ा आता है। तो आप लोग भी सोच रहे हैं पानी में सब कैसे डाउनलोड करें, कहाँ से डाउनलोड करें। और आप लोग भी अगर फानी वीडियो बनाना चाहते हो और ये सब प्रैंक बनाना चाहते हो, तो आप लोग भी कैसे डाउनलोड सोच रहे होंगे। तो आज आप लोगों के दोस्त, जी हाँ दोस्तों, आज आप लोगों के लिए मैं ऐसा तरीका लेके आया हूँ, बहुत मज़ेदार हो जाएगा। तो आज चलो सर शुरू करते हैं अपनी वीडियो को लेट करते हुए। हम लोग अभी क्या करेंगे, चलेंगे साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, तो चलो शुरू करते हैं वीडियो को लाइक करते हुए। शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नया है तो मेरे को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि हर नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को लाइक करते हुए। पहले तो हम चलेंगे मोबाइल स्क्रीन पे आ जाना है। आप लोग को सर्च करना है गूगल पे, आप लोग को जाना है गूगल पे और यहाँ पे लिखना है यूट्यूब टू MP3। तो मैं भी लिख देते हैं यूट्यूब 3, यहाँ पे आ गया है। यहाँ पे इसको दबा देते हैं। ये पहले वाला यूट्यूब MP3 आप लोग ये देख रहे होंगे, ये पहले वाला। तो इसमें आप लोग को ये क्लिक करने का, क्लिक करके फिर यहाँ पे आप URL देना है। तो पहले सबसे पहले आप लोग को जाना है यूट्यूब में। तो चलिए यूट्यूब में चलते हैं। आपको यूट्यूब पे अभी यहाँ पे जो भी आपको चाहिए साउंड इफेक्ट यूट्यूब, तो अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ साउंड इफेक्ट लाफिंग। आप देख सकते हो। तो मेरे को ये वाला चाहिए, तो मैं ये वाला में इसमें क्लिक कर देते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे हो शेयर का बटन, तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे देखिए कॉपी का, तो कॉपी कर लेने का फिर आपको जाना है वहाँ पे, जहाँ पे गूगल पे जाना है यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे रॉयल, यहाँ पे आपको प्रेस कर देना है। यहाँ पे करके यहाँ पे आप देख रहे होंगे। इसको आपको MP3 में चाहिए था। अगर आपको वीडियो में चाहिए, MP3 में चाहिए, तो मेरे को फ़िलहाल MP3 में चाहिए, तो मैं MP3 करके देखते हैं। तो अभी मेरा देखिए यहाँ पे डाउनलोड आ गया, तो मैं इसको अभी डाउनलोड कर देते हैं। डाउनलोड तो आसानी से डाउनलोड हो जाएगा ये। तो देखो यहाँ पे मैं सेव कर देते हैं। यहाँ पे डाउनलोड ऑप्शन आ गया है, ये देखो डाउनलोड आ गया है। तो इसको मैं यहाँ पे डाउनलोड कर देते हैं। तो ये अभी डाउनलोड हो चुका है, तो आपका ये प्रोफाइल में चला गया होगा। तो समझ लो। फिर अभी मेरे को दूसरा करना है, मेरे को वो दूसरा स्क्रॉल करना है और मेरे को दूसरा वो लिखना है साउंड इफेक्ट चाहिए। मेरे को भी साउंड इफेक्ट वीडियो चाहिए। तो इसमें तो मेरे को स्क्रॉल कर लेना है। आपको जिसकी पसंद है आप ये देख लेना। तो अभी मेरे को ये वाला चाहिए, तो मैं इसको अभी ले लेता हूँ। तो आप मैं यहाँ पे जो शेयर का बटन दिख रहा है, तो यहाँ पे खाली यहाँ से कॉपी आ गया, तो आप यहाँ से कॉपी कर लेना। फिर आपको आना है यहाँ पे। तो इसको पहले बैक कर लेते हैं मैं। फिर आपको यहाँ पे जाना है, फिर आपको यहाँ पे इसको टैप कर देना है, स्प्रे करके इसको प्रेस करके। फिर देखो यहाँ पे आके अभी मेरे को फिलहाल इसको वीडियो में चाहिए, तो मैं इसको वीडियो में कर देता हूँ। तो ये अब फिर से ये भी कन्वर्टर भी को कर देना है। तो यहाँ पे मैं कन्वर्टर में कर देते हैं। तो यहाँ पे देखो अभी डाउनलोड ऑप्शन क्या हो गया। तो इसको मैं कर देते हैं। देखो डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है, तो फिर से इसको मैं ये डाउनलोड कर देते हैं। देखो यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है। तो यहाँ पे देखो डाउनलोड हो रहा है यहाँ पे अभी। तो बहुत ही आसान है, आप देखा होगा। तो बहुत ही आसान है ये। तो अभी तो गाइस आप लोगों को पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा, आपने प्रूफ रहा होगा मेरा वीडियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।